बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की सूरत हाल के साथ मैं हूं चाचा मौसम। मुल्क भर में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। सिंध के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म रहेगा और 40 डिग्री से दर्जा हरारत तजावज़ कर चुका है। बलूचिस्तान में भी मौसम गर्म रहेगा। ताहम शुमाली बलूचिस्तान, कोयटा, सोब में अगले 2 से 3 दिनों में गरज चमक के साथ हल्की बारिश मुतवक्किल है। कराची में भी समुद्री हवाएं चलेंगी और गर्मी तो बरकरार रहेगी, लेकिन 2 से 3 जून तक हल्की बारिश मुतवक्किल है। लेकिन गर्मी जो है वो बदस्तूर कराची में जारी रहेगी। मुल्तान, भावलपुर, मुजफ्फरगढ़ के इलाकों में अगले 2 से 3 दिनों में गर्मी की वजह से चक्कर चलने और कहीं कहीं बारिश हो सकती है। के पी के, कोहाट, बनूटांग, शुमाली इलाका जात, एबटाबाद, मानसरा, कश्मीर, अटक, तलागंग, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, गुजरावाला, सियालकोट के अजला में गरज चमक के साथ अगले 2 से 3 दिनों में आंधी चलने और बारिश का इम्कान शाम या रात के औकात में मौजूद रहेगा। ये सिलसिला 3 जून तक अचानक बादल बनेंगे और बारिश के इम्कानात जो है वो मौजूद रहेंगे। अपने मुकर्रर औकात में अपने कामों को तरजीह दें। रावलपिंडी, इस्लामाबाद में बाकायदा से प्री मानसून का जो है वो आगाज़ हो चुका है। आने वाले दिनों में मौसम कैसा रहेगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि प्री मानसून की बारिश की इत्तला आप तक पहुंच सके। अल्लाह ने के बाद।